जय माता दी है गैस में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करेंगे ज़ूक्स रॉकर ठंडा प्लस के बारे में। और आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये प्रोडक्ट्स दो दो क्यों खरीदे हैं, तो मैं आपको इसकी कहानी बताता हूँ यार। ये प्रोडक्ट मैंने ऑर्डर किया था अक्टूबर लास्ट में, शायद 20-21 तारीख को हो गया, और ये प्रोडक्ट मुझे मिला नवंबर 5 तारीख को, और वो इस कंडीशन में था। आप देख सकते हो इसकी माइक देखो, पूरी तरह से क्रश्ड है, माइक टूटा हुआ था। जो प्रोडक्ट है वो ऑन नहीं हो रहा था, डेड ऑन अराइवल था। और आप पैकेट को देख के कुछ समझ सकते हो तो समझ लो, अगर नहीं समझते तो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखो यार, क्या मतलब क्या करामात है यार। यहाँ पे देखो सामने में ना, देखो स्टिकर लगा हुआ था, उसको उखाड़ दिया। नीचे में कस्टमर का पूरा डिटेल्स होता है, उसको भी उखाड़ दिया, और ये प्रोडक्ट मेरे को बेच दिया नए से। बट एक चीज मैंने नोटिस की कि यहाँ पे आप जब देखोगे ना, यहाँ पे जो टेप मारा हुआ वो जूक्स कंपनी का ही है। तो पता नहीं किस तरह से, मतलब बहुत तगड़ा काम किया है भाई फ्लिपकार्ट सेलर ने, जो भी किया है बहुत तगड़ा काम किया था भाई। मतलब पुराना प्रोडक्ट टूटा फूटा मेरे को गुछा दिया था, और मैं 2 महीने करीब 50 दिन तक मैं परेशान था कि यार फ्लिपकार्ट मेरा प्रोडक्ट क्या हुआ, रिप्लेस क्यों नहीं करा। 2 बार रिप्लेसमेंट के लिए फ्लिपकार्ट ने दिया था, बट सेलर ने कैंसिल कर दिया आते आते प्रोडक्ट, पता नहीं क्यों। फ्लिप फ्लिप फिर सॉरी फिर फ्लिपकार्ट को राइट टू अस में मैंने डाला कि यार ये दिक्कत है, मुझे काफ़ी दिन से मैं परेशान हूँ। और मुझे एक बात पता थी यार, फ्लिपकार्ट मतलब पैसे नहीं मारने वाला मेरे यार। कभी ना कभी तो सुनेगा यार, आज नहीं 1 साल बाद तो पैसे वापस लूंगा, या अब तो प्रोडक्ट लूंगा, पता था। बट यार इजीली मैंने उनको जब लिखा कि मुझे ये सब दिक्कत है, तो उन्होंने फटाक से मेरा एक प्रोडक्ट ऑर्डर कर दिया। और आप देख सकते हो ये पुराना वाला पैकेट और ये नया वाला पैकेट, काफ़ी डिफरेंस आप समझ सकते हो किस तरह से सेलर ने मुझे बेचा था। पुराना प्रोडक्ट को नया बना के यार, मतलब काफ़ी कमाल है भाई, मज़ा ले लो यार। तो ये प्रोडक्ट आया अभी, तो ये प्रोडक्ट चलता है और मस्त एकदम बढ़िया, एकदम माइक वाइक सब कुछ बढ़िया है। मतलब ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है। और ये देखो, ये प्रोडक्ट ऑन भी होता है, ऑन भी हो गया, ये प्रोडक्ट ऑन भी नहीं होता है। तो जैसे ही आप सिस्टम को ऑन करते हो, ये देखो ऑन किया Rocket is ready to pair. भाई। The wireless device is ready to be paired. भाई ऐसे कौन बोलता है यार, प्यार से बोलो ना भाई, डरा दिया यार। तो यार ये जुक्स वाले भाई, आप अगर देख रहे हो वीडियो को, या तो थोड़ा ध्यान दो यार, ये थोड़ा इस तरह का आवाज़ वाज मत निकाला करो यार। सिंपल बोला करो, प्लेन अच्छा से, मतलब प्यार से बोलो यार, डराओ मत। ओके, तो ये देखो यहाँ पे सामने में आपको लाइटिंग्स मिलती हैं, जो कि काफ़ी कमाल की। आप लाइट को बंद भी कर सकते हो यहाँ पे। अब देखो, रुको मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो आपको काफ़ी सारे स्विचेस हैं। यहाँ पे आपको ऑन ऑफ का पावर का बटन, माइक वायर्ड माइक का इस्तेमाल कर सकते हो, और यहाँ पे चार्जिंग के लिए दिया गया है, या तो आप पावर से भी चला सकते हो। चार्जिंग एलईडी है, ऑरेंज अगर हुई तो चार्ज हो रहा है, और ग्रीन हो गई तो चार्ज फुल हो गया। मोड है, मोड में आप लाइट को ऑफ कर सकते हो। ओके, मोड में यहाँ पे ऑक्सिलरी में जाएगा, फिर एफएम में जाएगा, फिर यूएसबी अगर चलाते हो तो यूएसबी में। उसके बाद अगर दबा के रखते हो तो यार ये लाइट ऑफ हो जाएंगी। यहाँ पे नेक्स्ट, प्रीवियस, प्ले, पॉज, और यहाँ पे ऑक्सिलरी का इनपुट, यूएसबी टीएफ कार्ड लगाने की जगह यहाँ पे सामने में आपको डिस्प्ले। और जो आईआर सेंसर है ना यार, वो यहीं पे कहीं पे है यार। मतलब क्या बताऊँ, मतलब इसी में कहीं पे लगा हुआ है, क्योंकि वो सामने की तरफ नहीं है। और रिमोट का आप जब भी इस्तेमाल करोगे तो, एक मिनट यार, रिमोट कहाँ रखा है। ओके सॉरी, रिमोट पॉकेट में है यार। रिमोट अबे पॉकेट में नहीं है। ओके वेट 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 बता रहा हूँ। ओके रिमोट इधर थी यार। देखो यहाँ पे जब भी मैं इसको, देखो यहाँ से वॉल्यूम कम करने की कोशिश कर रहा हूँ यार, तो देख रहे हो वॉल्यूम कुछ कम उम नहीं हो रही है। वॉल्यूम जब मैं ऊपर से करता हूँ, यहाँ से अगर कर रहा हूँ, ओके, तो देखो यहाँ से कम हो रही है, फुल है। ओके, तो यार आयर से चलो ठीक है यार, अगर इसको नीचे रखते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, यूज़ कर पाओगे रिमोट को अच्छे से। अगर ऊपर रखते हो किसी कारण से तो काफ़ी दिक्कत होने वाली है। साथ में यार ये वायरलेस माइक मिला था, जैसे कि आप देख सकते हो ये वायरलेस माइक है। इसको ऑन करते हैं और थोड़ा सा इसको पीछे की तरफ करते हैं, जिससे हमें साउंड बेहतर मिले। ओके, जैसे ही मैंने माइक को ऑन किया, ये देखो ऑन हो गया। ओके, अब मैं टेस्ट करता हूँ किस तरह की साउंड है। तो आप सुन सकते हो साउंड काफ़ी अच्छी है, लाउड है, बट बीच बीच में ये क्या होता है यार चलो सॉरी भाई, मतलब फिर भी तो यार ऐसे बढ़िया है, कुछ खराब नहीं है। आप बोल नहीं सकते कि यार खराब है। सबसे बेस्ट पार्ट पता है क्या यार, 2700 रुपीज़ में लिया था इस प्रोडक्ट को। तो 2700 रुपीज़ में अगर आपको मिलता है एक वायरलेस माइक, ओके, वायरलेस माइक, साथ में RGB LED लाइट्स, उसके बाद बैटरी है यार, 4400 mAh की बैटरी है, जो कि कंपनी क्लेम करती है कि 4 घंटे देगी बैकअप।
बट मैंने क्या हुआ था मैं आपको बताता हूँ। जब ये प्रोडक्ट आया ना उसके एक दिन बाद शायद 31st का नाइट था, तो मेरे भाई बहन आए थे, बोल रहे थे कि यार एक पार्टी वाला स्पीकर दो भैया, बड़ा वाला धूमधाम बजाएंगे। तो मैं बोला एक काम करो यार, इसी को लेके जाओ, बजाओ इसी को, देखते हैं क्या। तो मैंने सोचा टेस्ट भी हो जाएगा ना, तो मैंने इसी को दिया था, 7:30 बजे फुल चार्ज करके दिया था। और 9:30 बजे 9:35 में आए, आके बोलते हैं कि यार साउंड कम हो गई। तो मैंने बोला एक काम करो, रखो यार, दूसरा देखते हैं फिर। तो यार उस समय 2 घंटे चली फुल वॉल्यूम पे, और 2 घंटे यार काफ़ी होते हैं एक सिस्टम के लिए। 27 रुपीज़ प्राइस यार, याद रखना 27 रुपीज़ में अगर मिले तो उस तरह की एक्सपेक्टेशन ठीक है यार। मतलब 27 रुपीज़ में और क्या क्या चाहिए, वायरलेस माइक, एलईडी लाइट, बैटरी से भी बैकअप से चलने वाला भाई, उसके बाद ट्रॉली टाइप का छोटा सा, कहीं पे भी लेके चले जाओ, इतना सारा कुछ मिल रहा है भाई, और क्या चाहिए। बट अगर प्राइस ज़्यादा है, 4,000 3500 में खरीद रहेगा तो थोड़ा सा सोच लेना, क्योंकि अभी मैं साउंड का रिव्यू करने वाला हूँ। ओके, तो अब चलो एक काम करते हैं, साउंड के बारे में बता दें। उससे पहले रिमोट में दिखा दूँ। रिमोट कुछ ये है भाई, भाई ये है ज़ूक भाई, देखो कुछ है नहीं वैसे कुछ इसमें, मोड वोड नाम, मतलब वॉल्यूम वॉल्यूम ये सब है, और कुछ है नहीं भाई। और लाइट को आप बंद कर सकते हो, मैंने बता दिया। और ये कुछ ज़्यादा हेवी नहीं है, बट अच्छा खासा है भाई, मतलब ठीक ठाक है, कहीं पे भी आप लेके जा सकते हो, पार्टी वार्टी कर सकते हो। तो अभी मैं कनेक्शन करने वाला हूँ, तो थोड़ा सा वेट कर लो। तो जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने अपने सिस्टम को अपने लैपटॉप से कनेक्ट किया ब्लूटूथ के थ्रू और ऑक्सिलरी केबल के थ्रू। तो मैं अभी गाने प्ले करूँगा, वॉल्यूम 10 पे है। ओके, और जब मैं प्ले करूँगा ना, तो ब्लूटूथ से प्ले कर रहा हूँ, उसके बाद मैं शिफ्ट करूँगा उसको ऑक्सिलरी पे, और ऑक्सिलरी पे आप चेक करना है साउंड में क्या डिफरेंस आती है, मतलब काफ़ी लाउडनेस में काफ़ी डिफरेंस हो जाती है। तो ठीक है, मैं प्ले करता हूँ यार। और जो सॉन्ग मैं प्ले कर रहा हूँ वो है एनसीएस का बेटर ऑफ। तो आपको इजीली अवेलेबल है, यूट्यूब पे आप सर्च करोगे तो मिल जाएगा। प्ले करते हैं। Yeah, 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 yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other. Art mode. If we're knocked out, we go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, we're toe to toe. We're always on the road. आपने नोटिस किया यार, मतलब काफ़ी तगड़ा जंप हुआ लाउडनेस में, ऑलमोस्ट 40 to 50% जंप था। और मतलब काफ़ी अलग लग रहा है यार, कि मतलब इतना तगड़ा साउंड। चलो यार ठीक है। और वॉल्यूम अभी आप देख रहे थे ट्रेन पे थी, और मैं इसको Better off, better off. Better off. I am crooked, you're clean cuts. Why idolize our shots? भाई लिटरली फट गया भाई, मतलब लिटरली फटा यार। मतलब क्या बताऊं यार, मतलब आप देख रहे हो, जब मैंने ऑक्सिलरी से प्ले किया और फुल वॉल्यूम पे दिया ना, तो लिटरली लग रहा था पूरा साउंड फट रहा था। ओके, बट वहीं पे जब मैंने ब्लूटूथ से बजाया था यार, तो कुछ भी समझ में नहीं आया था यार, आराम से बज रहा था, मतलब लग ही नहीं रहा था वैसा कुछ फटने वाला, आवाज़ फटने की कुछ समझ में नहीं आ रही थी यार। तो डिफरेंस है यार, ऑक्सिलरी में पता नहीं क्या हुआ। ऑक्सिलरी में थोड़ा सा बूस्ट किया हुआ है, इसलिए लग रहा है इस तरह खराब साउंड आ रही थी। मैं भी एक ब्लूटूथ से फुल वॉल्यूम पे बजाता है तो कोई दिक्कत नहीं थी। तो बात रही यार 2700 रुपीज़ में, यार पार्टी स्पीकर यार लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, साफ साफ बताता हूँ। देखो, अगर बजट है 2700 रुपीज़ और आपको प्रोडक्ट चाहिए इस तरह का कुछ पार्टी स्पीकर, तो आप इस प्रोडक्ट को ले सकते हो। ओके, बताता हूँ क्यों। देखो यार, लाउडनेस जो है ना इस सिस्टम में वो कमाल की है, और पार्टी स्पीकर्स में आपको लाउडनेस चाहिए, तो पहला वाला टिक बढ़िया हो गया। सेकंड जो है वो है क्लैरिटी। तो यहाँ पे आपको जो वोकस की क्लैरिटी है वो बेहतर मिलती है, एकदम क्लीन आता है, आवाज़ अच्छा लगता है सुन के भी। थोड़ी सी झनकार वगैरह थोड़ी सी पीछे है, बट वो भी ठीक ठाक है, अच्छी आ रही थी। तो दूसरी भी टिक सही आ गया। तीसरा जो है यार वो है बेस। तो बेस भाई देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है 6.5 इंच इस तरह का लिखा हुआ है, तो वो सब पे मत जाना यार, उस तरह का कुछ बेस है नहीं। बट हाँ, अगर फुल वॉल्यूम पे चलाते हो तो आपको बेस का थोड़ा सा एहसास बोल सकता हूँ क्या, बेस आपको लगेगा,
बट वो फील या एहसास नहीं होगा कि यार एकदम तगड़ा वाला बेस आ रहा है, बट बेस थोड़ी सी लगेगी कि हाँ बेस है इस सिस्टम में। तो यार पार्टी के लिए ठीक है, अगर आप रोज पार्टी करते हो ना फुल वॉल्यूम पे बजाओगे तो अच्छा लगेगा। बट आप इसको अगर नॉर्मली बजाते हो मतलब घर में यार कि मतलब थोड़ा सा कम लाउडनेस में मुझे हर एक चीज़ का मज़ा मिले, तो वो नहीं मिलेगा यार। देखो अगर 40-30 वॉल्यूम पे बजाते हो तो आपको लाउडनेस बढ़िया मिलेगी, सॉरी बढ़िया मिलेगी, क्लैरिटी बढ़िया मिलेगी, बट यार जो बेस है ना वो आपको कहीं नहीं मिलेगी। ओके मतलब यार मतलब कम वॉल्यूम पे यार बेस है ही नहीं, लिटरली समझ लो, मतलब बोल सकता हूँ कि है ही नहीं भाई, इस तरह का मैं बोल रहा हूँ। और पता नहीं भाई जुक्स वाले है भाई, कुछ बोलोगे तो बोलना यार कमेंट करके, भाई क्या कर सकते हैं, बट जो सही है वो आपको बता रहा हूँ। तो यार 2700 रुपीज़ में मैं इतना ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकता, बट मुझे भाई रोज़ पार्टी करनी नहीं है और मैं फुल वॉल्यूम पे बजाऊंगा नहीं रोज़, और नॉर्मली के लिए मैं लूँगा नहीं यार, सीरियसली। यार अब देख लेना भाई, अगर आपको लेना हो तो आप ले सकते हो। वायरलेस माइक के बारे में भी आपको बता दिया, साउंड के बारे में बता दिया, प्रोडक्ट की क्वालिटी आप थोड़ा सा चेक कर लेना। वैसे प्रोडक्ट की क्वालिटी ठीक ठाक है, एक्चुअली पुराना वाला वो थोड़ा सा मतलब फ्लिपकार्ट सेलर ने गड़बड़ कर दिया था यार, मतलब नहीं तो मेरा इंप्रेशन काफ़ी गंदा था फर्स्ट टाइम। मैंने सोचा था कि यार बहुत गलत प्रोडक्ट है भाई, बट सेकंड वाला जब आया ना तो समझ में आया नहीं, प्रोडक्ट भाई उतना बुरा नहीं है, प्रोडक्ट अच्छा है, बट बेस में ही थोड़ी सी दिक्कत है यार। बट भाई 2700 रुपीज़ में और क्या क्या चाहिए भाई, तुमको माइक भी चाहिए, RGB लाइट भी चाहिए भाई, बैटरी बैकअप भी चाहिए, और क्या चाहिए भाई, FM डिस्प्ले सब कुछ चाहिए भाई। अब इतना कुछ मांगोगे तो भाई कोई नहीं देगा भाई, जूक हो चाहे सोनी हो चाहे AKS हो भाई, कोई नहीं देगा। मैं भी नहीं दूंगा यार 27 रुपये में भाई, मजाक है क्या। तो ये थी मेरी रिव्यू जूक्स रॉकर थंडर प्लस, शायद यही नाम था। ओके इसकी रिव्यू थी, और उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको जोर से लाइक करके जाइएगा, शेयर करिए दोस्तों के साथ, और कुछ भी कमेंट में बोलो यार, जो मन है दिल खोल कर बोलो यार, रिप्लाई करूंगा, कोशिश तो करता हूँ पूरी रिप्लाई जरूर करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और जय माता दी।